जो भी कस्टमर हमसे फ्रिज परचेज करता है, ठीक है, बड़ा ले, मीडियम ले, छोटा ले, बड़ा ले, हर फ्रिज के साथ ये माइक्रो ओवन फ्री है। अच्छा ये आप बता रहे हैं कि ये लेटेस्ट मॉडल है। लेटेस्ट मॉडल है, आज पहला दिन है तो ये बनाया वीडियो में। ये कस्टमर बोलता है कि मेरे को ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए। ठीक है, हर फ्रिज में 15,000 रुपए का डिस्काउंट है। खोल ये के बाहर दिखा से दे। भी ये टेम्पर है और अंदर से भी ये पूरा टेम्पर है। फायदे मतलब बकरा नहीं, इसमें तो बकरे रखे जा सकते हैं। बिल्कुल बकरा नहीं, गाय रखी जाएगी। आपको पता है बिजली की महंगी कितनी है? मतलब बिजली का बहुत मसला चल रहा है। तो बिजली के बिल को भूल जाओ भाई, ऐसे ही है। कंपनियों ने, डोलेंस वालों ने बना दिया है फ्रिज पूरे दिन में 24 घंटे में पर डे पर यूनिट। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है, ये पूरा डिजिटल पैनल है। ये एक सोलर की प्लेट के ऊपर रन कर रहा है। एक सोलर प्लेट पे प्लेट के ऊपर सेविंग कर रहा है। 12 साल कंप्रेसर है, 4 साल फार्द है। डोलेंस का कोई भी मॉडल ले लें 0.5 एम्पेयर में रन कर रहा है। अच्छा, अगर किसी के पास सोलर नहीं है, यूपीएस लगा है, तो ये उस पे भी चलेगा। ये छोटे बड़े में हर साइज में हमारे पास इन्वर्टर भी मिल जाएगा, ग्लास डोर भी मिल जाएगा, टच भी मिल जाएगा। ठीक है, और घर बैठे तब्दील करवाए। ऑनलाइन में हमारी डिलीवरी है, कैश ऑन डिलीवरी भी है, क्रेडिट कार्ड भी वसूल है, सारी चीजें हमारे पास। कस्टमर के लिए तमाम फैसिलिटी चीजें अवेलेबल है। निशान भाई, निशान भाई क्या ऑफर लेकर आ गए? ईद का सीजन है और हर एक को भाई फ्रिज चाहिए। बिल्कुल भाई, हमारी जो ऑफर है पुराना दे नया ले, कीमत के फर्क से। अच्छा। पहली ऑफर। दूसरी ऑफर ये कि पूरे कराची में डिलीवरी फ्री है। पूरे कराची बैरिया टाउन तक है। डिलीवरी फ्री है। तक हमारी डिलीवरी फ्री है। बड़ी ईद में बड़ी ऑफर हमने लगाए। जो भी कस्टमर हमसे फ्रिज परचेज करता है, ठीक है, बड़ा ले, मीडियम ले, छोटा ले, बड़ा ले, हर फ्रिज के साथ ये माइक्रो ओवन फ्री है। किसी भी साइज के फ्रिज के साथ ये माइक्रो ओवन फ्री है। बकरा ईद तक ये ऑफर बकरा ईद की तीसरे दिन तक हमारे तीनों दिन है ना, ईद में शॉप ओपन है। अच्छा, ईद के तीनों दिन ऑफर है, ईद के दिन भी आके ऑफर ले सकते हैं। बेहतरीन हो गया। जो कस्टमर बोलता है कि मुझे माइक्रो ओवन नहीं चाहिए, 10,000 रुपए प्लस करे, ये एलईडी मिलेगी, एंड्रॉइड एलईडी मोबाइल वाली। अच्छा, माइक्रोवेव ना लेना हो जिसको, वो 10,000 रुपया एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लेके ये एलईडी 40,000 वाली एलईडी 10,000 रुपए में लेके जाएगा। अच्छा, ये जो चीजें दे रहे हैं ये भी वारंटी में? ये भी वारंटी में। और दूसरी बात, ये कस्टमर बोलता है कि मेरे को ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए। ठीक है, हर फ्रिज में 15,000 रुपए का डिस्काउंट है। 15,000 रुपए का? वीडियो में तो नहीं बोल रहे निशान भाई? नहीं भाई, हमारे सारे ब्लॉग बने हुए हैं, सारे चैनलों के ब्लॉग बने हुए हैं। हर ब्लॉग में हमने 15,000 रुपए की 15,000 रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। पूरे कराची में डिलीवरी मिलेगी। पुराना दे नया ले, कीमत के फर्क से। और हमारी ऑफर ये तीसरी ईद तक की है। अच्छा, और सुबह 12 बजे से लेकर रात 12 बजे तक शॉप ओपन है। इतवार की कोई छुट्टी नहीं है हमारी ना। आपको पता है सीजन में बड़ी ईद में बड़ी ऑफर लगाई हुई है। बेहतरीन और हो पूरे गया। कराची में डिलीवरी फ्री है। चलें दिखाइए ऑफर फिर, और उसके बाद भाईजान सबसे बड़ा ये जंबो था, देखिए बड़ी ईद में बड़ी ऑफर के साथ है तो कस्टमर बड़ा